हम सोच नहीं सकते कि कोई लेडीज प्रेग्नेंट हो और उसकी डेथ हो जाए। बहुत भयावह स्थिति लगती है ना। ये ऐसी ही घटना है नोएडा सोसाइटी की, जिसमें एक प्रेग्नेंट डॉग को ज़बरदस्ती पकड़ा जाता है, पीटा जाता है और फेंक दिया जाता है उसकी जगह से। उसकी डेथ हो जाती है। उसके मरने से पहले ये बच्चों को जन्म देती है, जिसमें से कुछ की डेथ हो जाती है, कुछ बच जाते हैं। अब वो तो रही नहीं, बच्चे रह गए हैं। और इस सब का कारण कहीं ना कहीं हम ह्यूमंस हैं। क्या कहेंगे आप?